साथियों, दीदी शहर की बहुत बड़ी कंपनी में जॉब के लिए इंटरव्यू देने जा रही होती है। तभी रास्ते में बैठी माँ दीदी को पकड़कर उनकी ड्रेस को कैंची से काट देती है। ये सब देखकर दीदी को बहुत गुस्सा आ जाता है और माँ जी से कहने लगती है, माँ जी तुमने ये क्या कर दिया? मैं इंटरव्यू के लिए पहले से ही बहुत लेट हो चुकी हूँ। तभी माँ दीदी से कहती है, बेटी तू शहर की बहुत बड़ी कंपनी में इंटरव्यू देने जा रही है। अगर तू ऐसी ड्रेस पहनकर इंटरव्यू देने जाएगी तो सभी लोग तेरा मजाक उड़ाएंगे और गरीब अनपढ़ बोलकर भगा देंगे, क्योंकि वहाँ पर सभी लोग फैंसी और मॉडर्न ड्रेस पहन कर आते हैं। लेकिन तू चिंता मत कर, मैं तेरी इसी ड्रेस को फैंसी ड्रेस बना दूंगा। 10 मिनट के बाद माँ जी की फैंसी ड्रेस बनकर तैयार है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटे मैं तुझे शराब देती हूँ, तेरी माँ मर जाएगी। अगर तू अपनी माँ से प्यार करता है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में आई लव माँ लिख दे। लास्ट में फैंसी ड्रेस बनकर तैयार है।